Yes, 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 yes! А в дом опять приехать, работать, консультации. По этой дороге. Спасибо большое. मेरी हालत टाइट हो रही है, उंगलियां जाम पड़ गई. अब ऐसे कोई दिख नहीं रहा यार, यहाँ पे दूर दूर तक सब बंद पड़ा है. हाँ भाई, क्या सोचा था? बिना सर्टिफिकेट लिए चले जाएंगे, सर्टिफिकेट के लिए पैसे देंगे. नहीं, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं. तो जो पावेल बंदा था ना, जो मैंने वीडियो में दिखाया, भाई अभी मैं बाहर बैठा था, जब मैं वाईफाई चला रहा था ना, मेरे पास आया, कहता है कॉफ़ी पियोगे, चाय पियोगे, कुछ ज़रूरत है? मैंने कहा नहीं, मुझे कुछ ज़रूरत नहीं है. मैंने कहा पानी दे दो बस. भाई उसने मेरे लिए खुद कप में पानी भर के लेके आया, मेरे को गिफ्ट दिया, मुझे सर्टिफिकेट दिया, मेरा इंटरव्यू लिया. मज़ा आ गया भाई. तो कुछ 8,000 लोग विज़िट कर चुके हैं टोटल, तभी कोई ज़्यादा नहीं है यार. सर्टिफिकेट पर उन्होंने बढ़िया मस्त टेम्परेचर वगैरह लिख के, मैंने कहा यस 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 ये कर दिखाया भाई. ओमनिया कौन हिचहाइक करके, ये देखो, ये जो है ये नदी है, और इस नदी का क्या हाल हुआ है इस ठंड में. ये ब्रिज बनाया था इस नदी के लिए, तो जब गर्मी होती है ना, तो यहाँ से आपको मस्त नदी का पानी बहता हुआ दिखेगा, और अभी ये पूरी जमी हुई है. जब आप याकुत्सुक से आगे की तरफ आओगे ना, आपको मैक्सिमम नदियाँ ऐसी ही मिलेंगी जो कि बिल्कुल जमी हुई होगी. जब अभी ये हालत है, तो जब जनवरी दिसंबर होता है ना, तो इसके ऊपर से आप कार निकालो, कुछ भी निकालो, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है. तो भाई अभी अपने को जो है ओमनिया कौन का एक भाई मिल गया, जो कि अभी हॉस्पिटल जा रहा था कुछ दिक्कत की वजह से. तो रशियन तो अपने को आती नहीं है, तो थोड़ा मैं कम्युनिकेशन करने की कोशिश करता हूँ और पूछता हूँ कि कब ज़्यादा ठंड रहती है, ये लोग कैसे सर्वाइव करते हैं, क्या क्या होता है. तो प्रिवेत रुग. प्रिवेत. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Ниргон. Ниргон. Ниргон, люди здесь, как... Гулять. Да. Гулять, играть, учиться. И все, наверное. И заниматься... Женщи, луки? Луки или нормально? Нормально. Нормально. Сейчас это октябрь, да? Да, да. Когда это декабрь или январь? Ну, в январе это уже начинается холода. Ага. Февраль это самое холодное. Здесь даже учиться нельзя будет. А-а-а. Примерно месяц это самые холодные дни. Ага. То люди тоже играют? Ага, да. В декабрь и январь? Нет. Нет? Нет. В доме? В доме, да. Всегда? Всегда. Да, когда это декабрь и январь, да? Угу. Декабрь и январь. Температура? Сколько? Температура доходит до 60 и до 70. А, окей. Понял. И это гостиница? Да. Окей. Гостиница для туристов. А. Сколько гостиница? В декабрь, январь? Один, наверное. Mm-hmm. Ну, в январе бывает туристов много. Много? Да, поэтому их размещают в других домах, но я знаю только этот. А, окей, понял. И это деревня, да? Да, это деревня, но большая часть деревни там. А, деревня там. Mm-hmm. И там еще есть, берег Юрде. Там. Юрде. Через... Надо проехать 5 километров. 5 километров? Да, чтобы доехать. Окей. Я из берег Юрде. О! И здесь учусь. О, ты учишься здесь? Ага, да. Я не видел много людей здесь. Почему? Это октябрь. Сейчас у нас есть солнце. Ага. Ну, сейчас... Ни много машина, ни много людей здесь.
Ну, сейчас здесь детский сад работает, ага. Плюс туда дети ходят, и еще школа, ага. И еще у взрослых людей сейчас работа, угу. И через 2 часа они должны уехать там, в берег Юрдея, по своим домам, обед и все такое, ага. А потом опять приехать, работать, консультации для учеников и для садиков. И ночью тоже играют взрослые дети. Ночью, а? Ага. И я не смотри видит кафе, где кафе, ресторан. Но кафе, ресторан здесь нет, кстати. Нет. Ага. Здесь население маленькое, но вот если в Тамторе поехать, uh-huh. это тоже входит в Баймаконский улус. Uh-huh. В Тамторе уже есть кафе, гостиницы и другое. Сколько километров? Сколько километров? Вроде 20 или 15. А, 15? Ну, 1 час, чтобы туда доехать. 1 час? Угу. А, я была здесь, вчера. Томтор. Ага, ну чтобы приехать в Баймакон, надо... 40 километров, 45 или... А, 45. 1 час, да? Угу. Здесь ни кафе, ни отель. Турист где кушать? Ага. Ну, сейчас идет развитие. Развитие идет в туризме. Если где-то там еще проехать, то есть новые гостиницы, новые кафе. А. Но в самом Аймеконе сейчас не планируют, наверное. А. Но, наверное, строится музей какой-то. Ага. Там Тамара Петровна, знаете? Не знаю. Тамара Петров. Ага. Тамара Петровна вроде. Она этот гид, она рассказывает туристам про Аймекон. А, понял. Про апне ко кя хай, яхан пе кой би кафе, кой би ресторан нахи хай. Яхан пе сирф ор сирф куч хотел хай, жахан пе ап рукхи то ресторан вагара жо, жахан мэ кал тха, жо ки хай Томтор. Вахи пе апка аэрпорт би хай, яхан пе USK би, жо персонал हेलीकॉप्टर वगैरह होते हैं जो टूरिस्ट के होते हैं वो आते रहते हैं. तो बहुत बड़ा गांव नहीं है. स्कूल का ल्यूदी व ओम्य कौन है? नो точно не знаю, но больше 1000 людей. हां बोल. तो भाई बहुत ज्यादा लोग नहीं है, बहुत कम ही लोग हैं यहां पे. मान लो 900 से 1000 के बीच में इस गांव की आबादी है. और ये इस तरफ जो है ये इनका ओम्य कौन गांव नहीं है. ओम्याकोन मेन विलेज उस तरफ है. बाकी सारी जो चीज़ें जो बात करके पता चला वो यही कि ठंड में जो दिसंबर जनवरी का महीना होता है वो बहुत ज़्यादा ठंड होती है. टेम्परेचरा मीनस स्कूल का मीनस नो जनवरी बुवाइट बोल्शे मीनस 60. ओके सिस नोल दा ओन यार. तो भाई पिछले साल जो है -60 degrees गया था. तो ये नॉर्मल टेम्परेचर है जनवरी और दिसंबर में. और अपन ने यहाँ आसपास ये सारी जगह कवर कर ली है. उस तरफ मॉन्यूमेंट है कभी आते हो तो. और ये रास्ता जाता है अपना याकोस के लिए. तो अपन चलते हैं, देखते हैं कोई गाड़ी मिलती है या नहीं. मैं सोच रहा हूँ कि आज क्यूबे में तक अगर आज रात को पहुँच गया तो वहाँ रुकने की जुगाड़ है. तो आई होप मैं वहाँ पहुँच जाऊँ आज. अभी 1 बज चुका है. मैं अगर मेरे को 2 बजे तक या 3 बजे तक भी मिल गई ना तो मैं 9 बजे तक पहुँच जाऊँगा लगभग क्यूबे में. कोई आ रहा है? Здравствуйте. Вы живете здесь? Я хочу Якутс. Якутия? Якутс? Да. Дорога здесь? Отсюда до Якутска пища. Да. А в Якутс, я хочу Якутс. Якутс отсюда до Якутска 1000 километров. А, я знаю. По этой дороге идите. Это, да? Дорога? И машина тоже. По этой дороге. А. Окей. Спасибо большое. Здесь. मैंने जब उस लड़के से पूछा जिसका मैं इंटरव्यू ले रहा था, भाई बोलता ये हमारे लिए गर्मी है भाई. कह रहा सर्दी तो जब -60 -50 तब. मैंने कहा है ये गर्मी है?
अभी टेम्परेचर गिर रहा है, अभी जब सूरज निकल गया था तब -7 था और अभी पहुंच गया है वापस से -9 और रात को -12 से -15 के बीच में जा रहा है अभी फिलहाल। अभी -9 डिग्री में हिचाइक, मजा आने वाला है। जितनी जल्दी गाड़ी मिल जाएगी उतना बेहतर मेरे लिए, वरना इस ठंड में जम जाऊंगा मैं। रूम को गर्म करने के लिए ना एक गर्म, जैसे अपने नल की लाइन होती है, गैस की लाइन होती है, यहाँ भाई वो हॉट पाइप लाइन होती है जिससे कि सारा अंदर गर्म रहता है। ओ वापस से आ गए इसी जगह पे, मज़ा आ रहा भाई मज़ा, ये एक्सट्रीम है भाई। ओ भाई साहब क्या ही ठंडी है। चलो अभी मैं अंदर रखता हूँ, बहुत ठंड लग रही है, अब हवा चल रही है ठंडी। ओहो हाँ, तो पहुँच गए वापस से अपने अड्डे पे, रोड पे। अब ओमनिया कौन से जाना है, याकूत सुख हिचाइक करके। तो पहले वो जो कैफ़े था ना वहीं चलेंगे, वहाँ तक मिल जाएगी तो मैं रात को वहाँ तक पहुँच जाऊँगा ओमनिया कौन टू क्यूबे में आज का दिन। बाकी कल रात अगर मिल जाता है वहाँ रुकने का तो क्यूबे में मैं रुकेंगे, फिर वहाँ से सीधे मैं कोशिश करूँगा कि कोई एक लंबी हिचाइक मिल जाए। तो एक अपना ईतिक क्यूल में भी रुकने का जुगाड़ है और उसके बाद फिर सीधे रेलवे स्टेशन। लेट्स सी कहाँ पहुँचते हैं, पहले आज पहुँचे, 3 दिन में मैं पहुँच जाऊँगा अगर आज हिचाइक मिल जाती है तो। भाई इतनी शांति है ना, पता नहीं कहीं दूर कुछ है उसकी आवाज़ आ रही है, बाकी नज़ारा यार बर्फ़ गिर रही है धीरे धीरे, सुंदर सुंदर यार पेड़, गजब है यार। यही चाहिए था यार लाइफ में भाई, इस जगह पे खड़े होके जो फील हो रहा है ना अमेजिंग। मैं मतलब एक पल के लिए रुक के सोच रहा हूं कि कोई गाड़ी नहीं, कोई इंसान नहीं, सिर्फ मैं अकेला और नेचर और ये हल्की हल्की बरसती हुई बर्फ। वाह, ऐसा मन कर रहा है सिर्फ शांत होके इसको सिर्फ महसूस करता रहूं। भाई अलग ही फीलिंग है यार। चलो देखते हैं, वेट करते हैं कोई गाड़ी आएगी तो। समय के साथ साथ है ना चीजों को बदलना पड़ता है। अभी तक मैं इतने भारी वर्कम बैग लाद के घूम रहा था तो मैंने कहा जब यहाँ नई बर्फ़ है तो मैंने रेन कवर चढ़ा के दोनों पे पेड़ से टिका दिया है, पर यार अभी दूर दूर तक कोई भी नहीं दिख रहा, पर रिलैक्स मिल रहा है यार, बैग हटा के बहुत रिलैक्स मिल रहा है। भाई ये देखो ये यहाँ की गाय है, दिख रही है सामने, नहीं दिख रही, दूर है बहुत। चलो वेट करते हैं यार क्योंकि बैटरी बचा के रखनी है, बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म हो रही है इधर। ठीक है मतलब इतनी जल्दी भी नहीं हो रही है, पर हाँ यूजुअली नॉर्मली से 40%, अभी मैंने थोड़ी देर पहले लगाई थी तब 100% थी और मैंने, मुझे नहीं लगता मैंने 1 घंटा भी शूट किया इससे, तो इसलिए अंदर रख लेता हूँ इसे। A few moments later. अरे 1 घंटे से ज़्यादा हो गया, एक भी गाड़ी नहीं आई, मेरी हालत टाइट हो रही है। वापस जाता हूँ ऑफिस में, ऑफिस में अंदर बैठूंगा थोड़ी देर फिर आऊँगा। 1 घंटे इस ठंड में भाई हालत टाइट हो गई, तब से अपनी बॉडी को गर्म कर रहा था, अब सहन नहीं हो रही, ऐसा लग रहा है ठंड लग जाएगी क्योंकि मैंने कुछ खाया भी नहीं है। थोड़ी बॉडी गर्म रहेगी तो किसी से कुछ पूछ तो भी पाऊँगा। चलते हैं, मैं वहाँ से 1 बजे निकला था, 1.5 घंटा हो गया और भाई एक सिंगल गाड़ी नहीं निकली और दूर दूर तक कोई गाड़ी नहीं दिख रही, और मेरी ठंड से जो है ना बहुत हालत ख़राब हो गई, उंगलियां जो है ना काली पड़ती आ रही हैं, पहले लाल थी, लाल से फिर नीली सी हुई। मैंने कहा ज़्यादा दिक्कत हो इससे अच्छा है कि थोड़ी देर अंदर बैठूँगा गर्म में, क्योंकि अब टेम्परेचर डाउन जाएगा और तो और हालत ख़राब होगी, तो इट्स बेटर कि थोड़ा
अंदर जाके बैठूं और अपनी बॉडी को थोड़ा सा गर्म कर लूं, वरना ये चेक करने लायक नहीं बचूंगा। उंगलियां जाम पड़ गई, बहुत हालत ख़राब है यार। वापस आ गया यहीं पे, पहले अंदर घुसता हूँ यार, बहुत ठंड लग रही है। उधर से चल चल के इस गांव के अंदर आ गया हूँ। सोच रहा हूँ थोड़ी देर कहीं रुकने का जोड़ा बन जाए, या फिर कोई जा रहा हो या कुछ सुख, या फिर क्यूबे में की तरफ, या तुम तो साथ में चला जाऊंगा। और वैसे कोई दिख नहीं रहा यार यहाँ पे, दूर दूर तक सब बंद पड़ा है, कोई बंदा भी नहीं है यार जिससे पूछ सकूं ये किसी चीज की शॉप लग रही है, पर इसका गेट किधर है भाई। उंगलियां जाम पड़ चुकी हैं और हालत खराब हो रही है। ये वाली जो उंगलियां है ना, सुन पड़ गई हाल साहब। रिस्पॉन्स नहीं दे रही है, मुझे जल्दी ही कोई गर्म जगह ढूंढनी पड़ेगी। अभी एक बंदे से पूछा तो बोल रहा है कि वो जो सफ़ेद कलर का घर है वहाँ कहीं आसपास, बोल रहा है कि देखो तोम तोर तक गाड़ी मिल जाएगी, तोम तोर से फिर शायद ऑप्शन ज़्यादा रहेंगे। यहाँ ऑप्शन ज़्यादा नहीं है, और क्योंकि ऑलरेडी 3 बजने वाले हैं, क्योंकि फिर 1-2 घंटे बाद कोई भी गाड़ी नहीं जाएगी, फिर अंधेरा हो जाता है 5:30 तक। तो मैं सोच रहा हूँ अगर तुम तोर भी पहुँच गया तो तुम तोर से फिर बहुत सारी गाड़ियाँ दिख रही थी मुझे उधर, जो कि क्यूबे में जा रही थी। अभी देखते हैं इधर मिलती है नहीं, लेट्स सी।